यूट्यूबर्स अब आपको साउंड इफेक्ट ढूंढने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मार्केट में एक ऐसी वेबसाइट आ चुकी है जिससे आप साउंड इफेक्ट एआई की मदद से जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ, 11 लेवल्स जो एक एआई प्लेटफॉर्म है, उसमें एक नया फीचर आया है जिससे कि आप साउंड इफेक्ट जनरेट कर सकते हैं। कैसे? आपको 11 लेवल्स में जाना है और फिर क्या करना है, आपको ऊपर स्क्रॉल, आप पहले ही दिखेगा ऊपर यहाँ पे टेक्स्ट टू साउंड इफेक्ट इज नाउ लाइव, इस पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरेट एनी साउंड 11 लेवल्स का एक नया फीचर आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे साउंड इफेक्ट आप यहाँ पे जनरेट करवा सकते हैं। कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब हम कैसे साउंड इफेक्ट जनरेट कर सकते हैं? देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है ट्राई इट योरसेल्फ। तो मैं यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट दूंगा, जैसा कि मैं यहाँ पे देने वाला हूँ सिनेमैटिक ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट। और जैसे ही मैंने यहाँ पे ये प्रॉम्प्ट दिया, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये थोड़ा सा लोड होगा, ब्रिंगिंग योर इमेजिनेशन टू लाइफ। यहाँ से थोड़ा सा लोड ले रहा है, जनरेट कर रहा है। और आप देख सकते हैं जनरेशन 1, जनरेशन 2, जनरेशन 3, जनरेशन 4। अब मैं यहाँ पे एक और प्रॉम्प्ट देने वाला हूँ, जैसा कि मैं लिखूंगा एन एलिफेंट ऑन मून। उसके बाद मैं यहाँ पे जनरेट पे क्लिक करूँगा, थोड़ा सा लोड लेगा। यहाँ पे ये जो साउंड इफेक्ट है ना, वो जनरेट कर रहा है, ब्रिंगिंग योर इमेजिनेशन टू लाइफ। और यहाँ पे देख सकते हैं आप जनरेशन 1। और ऐसे ही आप कोई भी साउंड इफेक्ट यहाँ से जनरेट करवा सकते हैं। आपको कोई भी यहाँ पे साउंड इफेक्ट ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपको ऐसे ही और ट्यूटोरियल जानने हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।